गाइस कैसे आप लोग, आशा करते बढ़िया हो गए। आज हम यहाँ बाइक रिपेयर कराने आए हैं। ये देखिए, देख सकते हैं उधर में। चलिए दिखाता हूँ बैक कैमरे से। पाइप ले गया, ये डालो सामने में डालो, गाड़ी है भाई। देखिए भाई, ये मोबिलाल डाल रहा है इधर। ये बहुत अच्छा लड़का है, एक नंबर का काम करता है। जिस किसी को काम कराना हो इसके पास आके करा कर सकता है। ये इस शॉप के मालिक हैं, देख सकते हैं इधर। जिस किसी को इधर में बाइक वगैरह रिपेयर कराना है आके करा सकता है। ये देखिए भाई साहब, आप लेते हो एड्रेस? यहाँ का एड्रेस है पिंडौल के पास नंगला डल्लू, कैरी और पिंडौल के बीच में नंगला डल्लू, उत्तर प्रदेश बधाई हो। उत्तर प्रदेश। बताइए, एक बार मोबाइल नंबर बता दीजिए। मोबाइल नंबर है 8476059418। हाँ ठीक है भाई, जिस किसी को रिपेयर कराना हो आस पास में रहता है तो इस नंबर पर आके कॉल कर सकता है। बाकी यहाँ बाइक की सर्विस वगैरह, बाइक वॉश सब कुछ होता है, देख सकते हैं। ये इनकी शॉप है। जिस किसी को बाइक का कोई भी सामान डलाना हो वो भी डला सकता है। देखिए इन भाई साहब की एक गाड़ी रिपेयर होने के लिए आई है, उधर खड़ी है। यहाँ बहुत बहुत दूर से लोग आते हैं, देख सकते हैं। ये देख सकते हैं यूपी में, देखिए पंजाब की गाड़ी रिपेयर होने आई है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने हैवी मैकेनिक हैं। यहाँ गाड़ियों की लाइन लगी रहती है हमेशा। इनको 24 घंटा चैन नहीं मिलता है, इतना इधर काम आता है। इसी साइड से आना होगा तो आपको इधर रोड पड़ेगा, इधर से सीधा इस साइड में इनकी दुकान है। ये गांव है अल्लू नंगरा। बढ़िया कैमरा है यार, और तो यार ये देखिए गाइस, हमारी बाइक कुछ देर में कंप्लीट होने वाली है, देख सकते हैं। मैं देखिए अच्छा हर तरह का सामान है, बैग भी है। देखिए जिस किसी को बाइक में बैग डलाना है तो डला सकता है, कोई भी सामान चाहिए। देखो ये देखिए, ये पैर में लगाते हैं वाले हुए। ये देखो, ये हेल्डन में लगाने वाले हैं कवर। दो चेल इधर लगे हैं सर्विस करने में। इसको सामने आने में ये देखिए, गाड़ी मॉडिफाई करने का भी इधर आइटम मिल जाएगा।